देश मेरा संग महंगाई लाई। ये छोटा सा क्लू है आप सभी के लिए, सबको बताइए कौन है वो चिड़िया और क्या बताया। ओ दाना चुग गई एक चिड़िया, दाना चुग गई एक चिड़िया जो इटली से आई, करती आंखों खिला देश मेरा संग महंगाई लाई, करती आंखों खिला देश मेरा संग महंगाई लाई। ओ दाना चुग गई एक चिड़िया है, दाना चुग गई एक चिड़िया जो इटली से आई, करती आंखों खिला देश मेरा संग महंगाई लाई, करती आंखों खिला देश मेरा संग महंगाई लाई। जब से आई सत्ता में बढ़ गया है संभार, जब से आई सत्ता में बढ़ गया है संभार, ये चूसे खून गरीबों का और लेती नहीं डकार, ये चूसे खून गरीबों का और लेती नहीं डकार, ये चूसे खून गरीबों का और लेती नहीं डकार, ये चूसे खून गरीबों का और लेती नहीं डकार। मेरे देश पे संकट की, मेरे देश पे संकट की काली बदली छाई, करती आंखों खिला देश मेरा संग महंगाई लाई, करती आंखों खिला देश मेरा संग महंगाई लाई। और बस अब यही सब करना है कि हम सबको ये नहीं सोचना कि हम जाट हैं या हम ब्राह्मण हैं या हम जो भी हैं, अपनी अपनी कास्ट पे नहीं जाना, बल्कि ये समझना है कि हम सब भारतवासी हैं, हिंदुस्तान हम सभी का एक परिवार है। बस यही चीज अपने माइंड में टारगेट करनी है, यही सेट करना है। और क्या करना है दूसरी बात के द्वारा सुनिएगा। ओ भूलो जाति और धर्म भारतवासी हो जाओ, अरे भूलो जाति और धर्म भारतवासी हो जाओ, अरे हिंदुस्तानी नाम का अपना एक परिवार बनाओ, हिंदुस्तानी नाम का अपना एक परिवार बनाओ। अरे कतरों पर इस चिड़िया की, कतरों पर इस चिड़िया के जो ज्यादा इतराई, कर दिया खोखला देश मेरा संग महंगाई लाई, कर दिया खोखला देश मेरा संग महंगाई लाई। कि सागर और हिमालय ने, सागर और हिमालय ने जन जन को आज पुकारा, सागर और हिमालय ने जन जन को आज पुकारा है। आइए छोटा बच्चा अंश 101 रुपए से अपनी हाजिरी लगा रहे। भगवान इसकी आयु लंबी करे और इसके ऊपर कर्म बनाए रखे प्रभु। आइए तीसरी बात के द्वारा सुनिए, क्या बता दिया। कि सागर और हिमालय ने जन जन को आज पुकारा, सागर और हिमालय ने जन जन को आज पुकारा। दे रहा दुहाई लाल किला ये हिंदुस्तान हमारा, दे रहा दुहाई लाल किला ये हिंदुस्तान हमारा, दे रहा दुहाई लाल किला ये हिंदुस्तान हमारा, दे रहा दुहाई लाल किला ये हिंदुस्तान हमारा। कि कम
फर्ज निभाना होगा। इस देश को अगर बचाना है तो फर्ज निभाना होगा। अरे भारत माँ की मिट्टी का अब कर्ज चुकाना होगा। भारत माँ की मिट्टी का अब कर्ज चुकाना होगा। अरे भारत माँ की मिट्टी का अब कर्ज चुकाना